क्या आपको एलर्जी वाली समस्या है, जैसे नाक से पानी आना, आँख से पानी आना और छींके आना, ऐसी अगर समस्या हो या फिर सूखी खांसी वाली समस्या ज़्यादा हो तो भारत का नंबर 1 ब्रांड और अच्छा कफ सिरप में से एक है टॉसेक्स DMR, जो कि अबॉट द्वारा निर्मित एक ब्रांड है, बहुत सालों से चलता आया है। इसको हम 10 ml दिन में 3 बार खाने के बाद ले सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। अधिक जानकारी के लिए हमारे लॉन्ग वीडियो को ज़रूर देखें।